Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of daily articles and editorials analysis on India's largest online learning platform, that is Unacademy. तो Unacademy के YouTube channel The Concept में आप सभी लोगों का स्वागत है आज के session में. Let me know before proceeding ahead that I am audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Yes, good morning, namaskar, jai hind. I'm really sorry thoda delay ho gaya, but bahut critical topic tha. So you know that I do a background check upon the topic and article before putting it in front of you in the domain of for UPSC preparations. Yahi wajah hai that it took time, but kal ek article aaya tha automated facial recognition technology ke upar The Hindu mein. Bahut acha article. Aaj ek article aaya hai MSME sector mein. फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के एप्लीकेशंस, ये सवाल आने वाला है इस बार. लेट मी टेल यू, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे बहुत ज़्यादा फोकस है यूपीएससी का. एंड इसके अलावा टेक्नोलॉजी कैन हेल्प जस्टिस, कैन आल्सो हिंडर जस्टिस. टेक्नोलॉजी कैन इनेबल जस्टिस, हिंडर जस्टिस. बहुत अच्छा आर्टिकल आज द हिंदू में, बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स आए हैं. लेट्स बिगिन टूडेज सेशन. So this is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring and past 1 year in online mentoring upon the Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test. I have also worked as assistant commissioner sales taxes in the state services for 3 years, after which I resigned to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants, which I am doing successfully for the past last 7-8 years. Telegram channel unacademy_anurag singh. जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. And students, मैं advise करूँगा download the Unacademy learning app, subscribe either upon the plus and or upon the iconic plus पे आपको classes और mock test का unlimited access मिलेगा. और iconic is a mentorship plan, personal guidance, test analysis, daily doubt clarification and daily mains answer writing practice with a study planner. And plus and iconic के आप plans देख लीजिए, 1, 2, 3 year plans. And use referral code Anurag to get a 10% off and also get my notes, booklets and PDF free of cost. So Anurag referral code use kijiye and aap WhatsApp pe jud jaiyega mere paas, mere saath mein, and you'll get the e-copies of all the notes. Also students, 5-in-1 offer chal raha hai Unacademy ka. Unacademy notes worth ₹10,000 with 1 year subscription aapke ghar pe chala jayega, 2 to 3 months extra subscription and loans for UPSC subscription at 0% interest rate and CSE assure and mentorship days. Even ye combo pack pe bhi 25% off chal raha hai, GS plus optional ke plus and iconic pack par, plus 10% off using my referral code Anurag, plus extra 10% off. So huge offers are running. 60 days ka bhi ek plan hai ₹15,000 ka, use referral code Anurag to get a 10% off. Yes, it's good morning, namaskar, jai hind. And students, every Sunday 11 a.m. you can participate in the Combat, India's biggest free scholarship test. Participate kijiye, and this is my profile upon the Unacademy app, Anurag IMS. Follow kijiye. Aaj shaam ko multiple choice questions ka session rahega 6:30 p.m. par Indian economy se. To chaliye shuru karte hain students aaj ka session. Sabse pehla topic aaj hai 26 august. 26 अगस्त के आर्टिकल्स और 25 अगस्त का एक आर्टिकल हम देखेंगे आज. लेट्स सी. सो द फर्स्ट आर्टिकल वी आर गोइंग टू सी इज दिस वन. हैव अ लुक. छोटे आर्टिकल्स पहले देख लिए जाए, तब हम लोग इस पे मूव करेंगे. तो ये आज आया है आर्टिकल, इट्स टाइम फॉर इंडस्ट्री. देखिए, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात चल रही है. फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की जानी चाहिए एमएसएमई सेक्टर में. डू यू एग्री स्टूडेंट्स, टेल मी. तो ये छोटा सा आर्टिकल, नेवरदलेस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल. और देखिए, मैंने पूरा कलर कर दिया इसे, जैसे आप कलर करते हैं जब पहली बार बुक पढ़ते हैं. ओके, बट मैंने पूरा कलर किया इसे, हाईलाइट किया, क्योंकि सब कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे इसमें. ठीक है, ये देखिए स्टूडेंट्स, इंडस्ट्री फोर वॉज कॉइंड बाई द जर्मन गवर्नमेंट इन 2011. एंड इसमें क्या क्या आता है? एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, साइबर फिजिकल सिस्टम्स, ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी, डेटा एनालिटिक्स आर सम ऑफ द टेक्नोलॉजीज एसोसिएटेड विद इंडस्ट्री फोर. यस, और लिखा हुआ विद द हेल्प ऑफ दीज टेक्नोलॉजीज. ये ऑलरेडी इस पे सवाल आया हुआ है स्टूडेंट्स, टेल मी, लास्ट ईयर ऑलरेडी अ क्वेश्चन हैज कम.
तो ऑलरेडी एक क्वेश्चन हैज कम लास्ट ईयर फोर्थ 2020 का मीन्स जनवरी में हुआ था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का एप्लीकेशन गवर्नेंस में यस एंड एमएसएमई सेक्टर नाउ इट कैन कम. तो ये देखिए यस एआई एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग सब इसमें आएगा. इन शॉर्ट देखिए अल्टीमेटली स्टूडेंट्स ये फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन गजब का कंसेप्ट है. इट इज नॉट ओनली गोइंग टू सप्लीमेंट the human effort and human labor, it is also going to replace it at some places at a massive in massive numbers. It's going to replace the human effort and human labor. ye bhi concern bhi hai, lekin dekha jaye manufacturing mein sabse zyada iska role aayega, robotics ka, machine learning ka, artificial intelligence ka. ye dekhiye with the help of these technologies the manufacturing industry will be able to make data driven decisions. ye dekhiye The reduced cost of electronics like sensors, transmitters and cloud have allowed us to capture the data produced during operational activities. With the availability of advanced algorithms, the captured data can be analyzed for decision making in real time. Thus, Industry 4 integrated data with manufacturing and information technology. And kya ye MSME, India ka micro, small and medium enterprises sector kya students bahut important hai? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट. ये देखिए लघु उद्योग माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस इज इट इंपॉर्टेंट फॉर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. यस ये लेबर इंटेंसिव होता है. ये देखिए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इट्स अ लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री. वेरी गुड पॉइंट. ये देखिए सेकेंड पॉइंट. अभी एमएसएमई का डेफिनेशन चेंज किया गया स्टूडेंट्स दिस ईयर. ठीक है लास्ट ईयर इटसेल्फ इट वाज चेंज. MSME सेक्टर इट्स अ इन्वेस्टमेंट कैप पे पहले रखा जाता था दिस डेफिनेशन. ओके आई विल पुट इट अप. ये फैक्चुअल टॉपिक आई विल पुट इट अप इन द PDF. आई डिस्कस दिस लास्ट ईयर इन करंट अफेयर्स. तो ये देखिए स्टूडेंट्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सेकंड MSME. क्या ये एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए इस्तेमाल होता है? यस एक्सपोर्ट प्रमोशन. कितने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट होते हैं? यस. थर्ड पॉइंट इज दिस अ कंट्रीब्यूटर टू GDP. कंट्रीब्यूटर ये देखिए टू GDP ऑफ द कंट्री. मैं बता दूं लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज 40% to 45% कंट्रीब्यूटर है एक्सपोर्ट्स में भी और GDP में भी. अ मैसिव कंट्रीब्यूशन स्पेशली इन द दिस स्पेशली इन कॉटन टेक्सटाइल इन द सिल्क टेक्सटाइल. जहां कहीं ह्यूमन स्किल नीडेड है वहां पे MSME सेक्टर मैसिव कंट्रीब्यूटर है. फोर्थ पॉइंट क्या MSME सेक्टर इक्विटी प्रमोट करता है? इक्विटी ये देखिए क्या एमएसएमई सेक्टर इक्विटी का मतलब क्या है? दिस एवरीवन मींस अगर आप इक्विटी लाना चाहते हैं इक्वालिटी सोसाइटी में कि सबको ही समान हो जाए इक्वल हो जाए तो दिस इज द बेस्ट वे. लार्ज स्केल प्रमोट्स मोनोपोलीज. ठीक है एंड दिस प्रमोट्स इक्विटी. ऑल्सो डज दिस लीड टू टैपिंग ऑफ रूरल रिसोर्सेज? टैपिंग ऑफ रूरल रिसोर्सेज. ऑल्सो एमएसएमई डज दिस लीड टू एम्पावरमेंट ऑफ द वल्नरेबल्स इन द विलेजेस? एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, एम्पावरमेंट ऑफ डिफरेंशियली एबल्ड. यस उनके पास स्किल है तो वो एम्पावर्ड होते हैं बिकॉज ऑफ MSME. तो ये देखिए ग्रास रूट्स डेवलपमेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट. ये देखिए ग्रास रूट्स डेवलपमेंट के लिए. और ये देखिए अल्टीमेटली ये टॉपिक देखिए इट्स टाइम फॉर इंडस्ट्री फोर फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इन MSME सेक्टर. अब आप बोलेंगे सर ठीक है ये क्या लिखा हुआ है इस आर्टिकल में? यस देखिए पोटेंशियल ऑफ MSME. MSME आर एक्सपेक्टेड टू बिकम द बैकबोन ऑफ इंडिया एज द इकोनॉमी ग्रोज लार्जर. MSME फॉर्म मोर देन 95% ऑफ इंडस्ट्रीज इन इंडिया. देखिए यहाँ पे प्रोड्यूस मोर देन 45% ऑफ टोटल GDP मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट. एम्प्लॉय मोर देन 40% ऑफ वर्कफोर्स. अब देखिए अब बताइए आप क्या इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई इंडस्ट्री है? अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे 6 करोड़ MSMEs एम्प्लॉय 11 करोड़ पीपल एंड कंट्रीब्यूट 30% टू द GDP ऑफ द कंट्री, हाफ ऑफ द कंट्रीज एक्सपोर्ट. देखिए मैंने कहा ना 50% से ज्यादा एक्सपोर्ट्स यही अकाउंट करते हैं. MSMEs आर ऑल्सो एंसिलरी टू लार्जर इंडस्ट्रीज. यस लार्जर इंडस्ट्रीज. एंसिलरी का मतलब क्या है? ध्यान दीजिएगा स्क्रैप इंडस्ट्री सुना है आपने? स्क्रैप स्टील स्क्रैप जो लेते हैं जो स्टील का कूड़ा निकलता है टाटा स्टील प्लांट से या बिगर स्टील प्लांट से वो एंसिलरी इंडस्ट्रीज. छोटे छोटे बाहर में स्टील प्लांट्स लगे हुए मिनी
मिनी इंडस्ट्रीज एंड दे टेक अप, उसी पे उनका अच्छा खासा फोकस, दे हेल्प इन रिसाइकलिंग ऑफ द वेस्ट, रीयूजिंग ऑफ द वेस्ट, यस। और बहुत ज्यादा जमशेदपुर में बहुत ज्यादा टिस्को प्लांट के आसपास एंसिलरी स्टील प्लांट्स हैं, एंड अल्टीमेटली दिस लीड्स टू अ सप्लाई चेन इंटीग्रेशन। डू यू एग्री? सप्लाई चेन, यस। सप्लाई चेन का मतलब ये होता है एक भी चीज रॉ मटेरियल से फिनिश गुड तक वेस्ट ना जाए, सब कुछ इधर से उधर इस्तेमाल हो जाए। इन शॉर्ट, एमएसएमई ब्रिंग एफिशिएंसी टू द होल इकोनॉमी। ये देखिए एफिशिएंसी, और लिखा हुआ है हाउएवर, देखिए कितना अच्छा ये वर्ड दे रहा है आपको, ये आर्टिकल यूपीएससी में ऐसे ही लिखा जाता है। अगर चैलेंजेस आपको लिखने हैं, कंसर्न्स लिखने, हाउएवर वर्ड या एट द सेम टाइम, दीज आर कनेक्टिंग वर्ड्स, कि आपने लिख दिया एडवांटेजेस, उसके बाद हाउएवर देर आर सम चैलेंजेस। डोंट यूज द वर्ड बट, ठीक है, बट एंड इफ थोड़ा नेगेटिव वर्ड्स हैं, वो शो करता है कि ओके, किंतु, परंतु, लेकिन, जैसे फॉर एग्जाम्पल, मैं तो सफल हो जाता किंतु ये हो गया, बट दिस हैपेंड। बट इज मोर ऑफ अ नेगेटिव, इट डीमोटिवेट्स। However, at the same time are a positive outlook words. और इसीलिए students words का selection भी बहुत important होता है। तो however, MSMEs face challenges when it comes to adopting new technologies. Yes, ये तो एक बड़ा concern है। Tech adoption is a big, big factor out here. And firstly, they lack awareness. क्या problem से awareness lack करते हैं? Yes, agree कर रहे हैं। And they consider such technologies disruptive. ये देखिए डिसरप्टिव मानते हैं इसे, थोड़ा सा एप्रीहेंशन से, एप्रीहेंशन डर रहता है कि ये टेक्नोलॉजी कहीं डिसरप्ट ना कर दे हमारा उद्योग, यस। एंड इसके अलावा स्टूडेंट्स, इसके अलावा एक इनको एक डर रहता है दैट विल दिस टेक डिमोलिश देयर एग्जिस्टिंग सिस्टम, यस। लेकिन ऐसा नहीं है, ये केवल जो डर है सुपरफिशियल डर है, रियलिटी में एमएसएमई को इंप्रूव करेगा इंडस्ट्री, यस। देखिए लिखा हुआ है, इंडस्ट्री फोर बिलीव्स इन इंप्रूविंग द एग्जिस्टिंग सिस्टम, साइंटिफिक लिटरेचर प्रोवाइड्स एविडेंस ऑफ सेंसर्स एंड वाईफाई नेटवर्क्स बीइंग इंटीग्रेटेड विद ओल्ड मशीन्स टू इंप्रूव द परफॉर्मेंस, यस। वाईफाई नेटवर्क सेंसर्स लगा के तो बहुत ही फायदा हुआ है इंडस्ट्रीज को। सेकेंड, एमएसएमईज विल नीड टू मेक मेजर फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स टू अडॉप्ट इंडस्ट्री फोर, उन्हें करना पड़ेगा ऐसा अगर उन्हें सर्वाइव करना है तो। डू यू नो, डू यू एग्री, सर्वाइवल स्किल इज नीडेड आउट हियर। एंड थर्ड पॉइंट, ऐसा करने के लिए ये देखिए वे आउट दिया हुआ है, फॉर मींस ये वे आउट दिया हुआ है दैट उन्हें क्या अप्रोच करना है सर्वाइवल के लिए, उन्हें इन्वेस्टमेंट्स करने हैं। नेक्स्ट, इस फॉर अ न्यू टेक्नोलॉजी द ऑर्गेनाइजेशन नीड्स टू अडॉप्ट अ पॉजिटिव कल्चर। डू यू एग्री? पॉजिटिव कल्चर, पॉजिटिव आउटलुक, यस, पॉजिटिव आउटलुक टुवर्ड्स द न्यू टेक्नोलॉजी, एंड एमएसएमई तभी आगे बढ़ पाएंगे। दे ऑल्सो नीड अ प्रॉपर फ्रेमवर्क। ये देखिए, सो इन्वेस्टमेंट्स, पॉजिटिव आउटलुक एंड फ्रेमवर्क, क्या कंसेप्ट दिए गए। ये देखिए, इन्वेस्टमेंट्स दे नीड अ पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर, दे नीड अ फ्रेमवर्क, यस यस यस। अगर, मगर, किंतु, परंतु, लेकिन इस्तेमाल मत कीजिएगा, अवॉइड कीजिएगा। ऐसे भी अगर आप, मगर ये हो गया, किंतु ये, लेकिन ये, थोड़ा सामने वाला अपने आप डर जाता है कि ये तो एक्सक्यूज दे रहा है, इट सीन एज यू आर गिविंग एक्सक्यूज फॉर दिस, इवन इन इंटरव्यू एंड इवन इन टॉकिंग टॉकिंग स्किल्स, ठीक है। दीज वर्ड्स आर शुड बी अवॉइडेड इन रेगुलर यूसेज। तो बस अल्टीमेटली लिखा हुआ, फाइनली एमएसएमई शुड डेवलप देयर ओन विजन ऑफ इंडस्ट्री फोर टेक्नोलॉजीज एंड रेलेवेंट टूल्स एंड प्रैक्टिसेस, एंड फिर आगे बढ़ जाएंगे। यही लिखा हुआ इस जगह पे। और यहाँ पे देखिए, व्हाट चैलेंजेस डू द एमएसएमई फेस व्हेन इट कम्स टू अडॉप्शन ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी, क्या चैलेंजेस हैं, आपने देखा कुछ चैलेंजेस ऐड कीजिएगा। पहला, दे लैक अवेयरनेस। सेकेंड, दे आर एप्रीहेंसिव। थर्ड, देयर बिलीफ दैट इट विल डेमोलिश देम। ये देखिए, and how can these challenges be resolved? Positive culture, investments, a positive outlook. Do you agree? यही सारी चीजें यहाँ दिया हुआ है, बस 10 marks का, चार चार points दोनों questions में, दोनों parts में, that's it, done. Last में एक word, vision for MSME. Vision they need, बहुत अच्छा word रहेगा. Clear students, चलिए आगे बढ़ जाएं.
अगला टॉपिक हेल्पिंग एंड हिंडरिंग जस्टिस। ये देखिए, टेक्नोलॉजी कैन बी अ गेम चेंजर बट इट इज नॉट अ पेनेसिया फॉर द इल्स प्लेगिंग द कोर्ट्स। जुडिशरी पे सवाल खड़ा किया मिस्टर बी एन श्री कृष्णा ने, ठीक है। मिस्टर बी एन श्री कृष्णा इज अ रिटायर्ड जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और इन्हीं के अंडर में कमेटी बनाई गई थी जिनके जो डेटा जिसके जिनके रिकमेंडेशंस पे डेटा बिल लाया गया पार्लियामेंट में, अभी अंडर कंसिडरेशन है। ये देखिए, तो हेल्पिंग एंड हिंडरिंग जस्टिस देखिए यहां लिखा हुआ है। व्हाट इज ही राइटिंग आउट हियर, व्हाट डज ही वांट टू पुट आउट हियर। ये बस ये कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी का इवैल्यूएशन इज अ मस्ट बिफोर इट्स एप्लीकेशंस इन प्रोवाइडिंग जस्टिस। क्या आप भी एग्री कर रहे हैं? दे कैनॉट रिप्लेस ह्यूमन एफर्ट इन वेरियस फील्ड्स। एग्री कर रहे हैं? ये वही बात होगी, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से रिलेटेड टॉक्स। दे शुड सप्लीमेंट नॉट रिप्लेस द ह्यूमन एफर्ट्स। एंड थर्ड, एग्जामिन द प्रोज एंड कॉन्स एसोसिएटेड विद द एप्लीकेशंस ऑफ टेक इन जुडिशरी। प्रोज भी हैं, यस। एडवांटेजेस की बात चल रही है, टेक मतलब डेटा स्टोर करना भी एक टेक है, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन है डेटा स्टोर करना, दैट इज एडवांटेज, लेकिन कंसर्न्स ज्यादा हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ये तीन सवाल इसी आर्टिकल पे। लेट्स सी व्हाट इज दिस आर्टिकल टॉकिंग अबाउट। इन अर्ली जून व्हाइल डीलिंग विद इश्यूज अराइजिंग इन कनेक्शन विद द कोविन पोर्टल द सुप्रीम कोर्ट पॉइंटेड आउट सम ऑफ द मेजर इंपेडिमेंट्स इन द वैक्सीन डिलीवरी। इंपेडिमेंट्स, कोविन पोर्टल देखा होगा आपने, वेबसाइट भी है मोबाइल ऐप भी है। वेबसाइट इज वेरी गुड, ओटीपी आ जाता है आपके मोबाइल पर, आप एंटर करते हैं तो सीक्रेट कोड भी आ जाता है, ओटीपी भी आ जाता है। बट इफ यू एंटर द इफ यू डाउनलोड द कोविन मोबाइल ऐप, द ओटीपी नेवर कम्स। और वो मोबाइल ऐप में एंट्री ओटीपी से ही होती है, आपने देखा होगा। तो इवन मींस ज्यादा अच्छा, अगर यूजर एक्सपीरियंस ज्यादा अच्छा कहां मिल रहा है? पोर्टल पे मिल रहा है, नॉट अपॉन द मोबाइल ऐप। यू शुड सी दिस, आप देखिएगा। मैंने ये नोट किया, मुझे लगा पहले कि मेरे पे ही ओटीपी नहीं आ रहा है, आई वॉज वरिड। ओटीपी ऐसे भी नहीं आ रहे हैं आजकल बहुत एप्लीकेशंस में, उसके बाद लगा कि नहीं भाई नहीं आ रहा है। उसके बाद आई जस्ट सॉ द रिव्यूज, नाउ रिव्यूज में दिखा कि कोविन पोर्टल पे ज्यादा अच्छा है, एंड इट्स अ ऑसम वेबसाइट, बट द मोबाइल ऐप इज नॉट गुड। तो ये देखिए, डिलीवरी ऑफ वैक्सीन में मेजर इंपेडिमेंट्स। अभी इनकम टैक्स पोर्टल भी डेवलप किया गया, उसमें ग्लिचेज आ रहे हैं, देखा होगा आपने, परेशानियां होती हैं। ये शो करता है, देखिए टेक ने तेज कर दिया सारा काम, बिल्कुल एक्सेप्टेड। टेक ने फ्लेक्सिबिलिटी ला दी है ह्यूमन एफर्ट में, बिल्कुल एक्सेप्टेड। टेक ने हमारा अच्छा खासा एफर्ट बचा लिया, रिपीटेटिव एफर्ट बचा लिया, डेटाबेस सिक्योर कर लिया, बहुत अच्छी बात। लेकिन टेक की अपनी कमियां हैं, अगर टेक पे डिपेंडेंसी ज्यादा हो जाए और जरा सा डिसरप्शन हो जाए, सब कुछ खत्म हो जाता है ऑन द स्पॉट। तो ये देखिए, देवर इनएडिक्वेट, व्हाट वर द कंसर्न्स? देवर इनएडिक्वेट डिजिटल लिटरेसी अक्रॉस द कंट्री, इनएडिक्वेट डिजिटल पेनेट्रेशन, एंड सीरियस इश्यूज ऑफ बैंडविड्थ एंड कनेक्टिविटी, पर्टिकुलरली इन रिमोट एंड इनएक्सेबल रीजन। ये देखिए, कोविन पोर्टल के बारे में ये इंपेडिमेंट्स शॉर्टकमिंग्स नोटिस की गई। और उसके बाद सून आफ्टर दिस द गवर्नमेंट सेट दैट कोविन रजिस्ट्रेशन वुड नो लॉन्गर बी मैंडेटरी फॉर वैक्सीनेशन। आपने देखा होगा, फिर वॉक इन वैक्सीनेशन शुरू हो गया कैंपेन, एंड दैट वॉज वेरी गुड। द चॉइस शुड लाई अपॉन द सिटीजन ऑफ इंडिया। रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए तो रिमोट एरिया में है तो, अर्बन एरियाज की बात छोड़ दीजिए, रिमोट एरिया में जहां पे बैंडविड्थ नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है, इनएक्सेसिबल बेल्ट से, वहां पे रजिस्ट्रेशन कैसे हो पाएगा? इनइक्विटी आ जाएगी वैक्सीनेशन में, इसीलिए मैंडेटरी जो पहले था कंसेप्ट हटा दिया गया। नाउ वॉक इन हैव बीन इंट्रोड्यूस्ड, यू कैन गो फॉर वॉक इन वैक्सीनेशन। एंड देखिए, राइजिंग टू द चैलेंज, ऐसी कोर्ट ने, व्हाट द कोर्ट ऑब्जर्व्ड अबाउट डिलीवरी ऑफ वैक्सीन थ्रू डिजिटल पोर्टल्स अलोन इज इक्वली ट्रू ऑफ डिलीवरी ऑफ जस्टिस। एग्रीड, बिल्कुल एग्रीड। जैसे कोविन पोर्टल में परेशानी हुई थी, वैसी जस्टिस डिलीवरी में भी परेशानी हो रही है टेक के इस्तेमाल से। ऑल्दो द कोर्ट्स हैव रिजन टू द चैलेंज पोस्ड बाय द कोविड-19 पैंडेमिक बाय यूजिंग एग्जिस्टिंग टेक इस्तेमाल किया जा रहा है, एग्जिस्टिंग टेक एट अ अनप्रेसिडेंटेड स्केल एंड स्पीड, इट इज प्रूविंग टू बी एन अपहिल टास्क। और ये लास्ट ईयर भी दो आर्टिकल्स आए थे, टेक का इस्तेमाल जुडिशरी में, जस्टिस में, ऑनलाइन हियरिंग्स,
It can be there, but it cannot replace the offline hearings. Yes. Getting the point? So in the wake of the pandemic, courts began using facilities like e-filing in true earnest. ये देखिए, एक इस्तेमाल किया गया, e-filing शुरू कर दिया गया. अच्छा कंसेप्ट. In May 2020, the Supreme Court also introduced another innovation, artificial intelligence enabled referencing. ये देखिए, ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, एफिशिएंसी लाने के लिए, एक्सेस टू कोर्ट डिलीवरी सर्विसेज. और आपने एक चीज देखा है, अब क्या जुडिशियल वर्डिक्ट्स ऑनलाइन अवेलेबल है? टेल मी, क्या ऑनलाइन अवेलेबल है जुडिशियल वर्डिक्ट? बिल्कुल अवेलेबल है. जुडिशियरीज एफर्ट इज नॉट मियरली अ वन ऑफ एक्शन टू टाइड ओवर द पैंडेमिक, इट ऑल्सो सीक्स टू हार्नेस टेक इन द ओवरकमिंग एंड रिजॉल्विंग द इनट्रैक्टेबल इल्स दैट हैव लॉन्ग डॉग्ड द जुडिशरी. क्या जुडिशरी के अंदर कुछ बहुत बड़ी बड़ी परेशानियां हैं शुरू से? क्या एक मैसिव बैकलॉग है केसेस का? क्या अनएक्सेप्टेबल लेवल्स ऑफ जुडिशियल वैकेंसीज हैं? यस. ये देखिए, क्या ये सब ठीक करना पड़ेगा? क्या यहां टेक का बड़ा इस्तेमाल हो सकता है? टेल मी. डीप हाउस क्लीनिंग इज रिक्वायर्ड इन ईच कोर्ट. यस. एंड देयर ऑल्सो नीड्स टू बी एन आउटरीच टू ऑल द लिटिगेंट्स इन अ कॉस्ट इफेक्टिव कन्वीनियंट एंड एफिशियंट मैनर. दिस वुड बी द अपॉर्चून टाइम फॉर मेकिंग लास्टिंग चेंजेस दैट कुड ट्रांसफॉर्म द क्रीकिंग जस्टिस डिलीवरी. जस्टिस डिलीवरी सिस्टम इज इन फैक्ट हैविंग शॉर्टकमिंग्स इन आवर कंट्री. मैसिव बैकलॉग ऑफ केसेस, कभी कभी हियरिंग बहुत टाइम लेती है, कभी कभी हियरिंग किसी का तुरंत हो जाता है, उसके बाद फिर अपील्स, मैसिव प्रॉब्लम्स. दिस कैन बी क्योर्ड वाया द यूज ऑफ टेक्नोलॉजी. बट देखिए लिखा हुआ है, बट एन ओवर रिलायंस ऑन टेक्नोलॉजी इज नॉट अ पेनेसिया. ये एक रामबाण नहीं है औषध, ये एक फाइनल सॉल्यूशन नहीं है. ओवर रिलायंस ऑन टेक्नोलॉजी बिल्कुल, अगर आप ओवर रिलाई कीजिएगा, इट विल क्रिएट प्रॉब्लम्स इन द लॉन्ग टर्म. इसके लिए फोरथॉट चाहिए, एंड इफ इफ प्रॉपर इवेल्यूएशन इज नॉट डन, इट कुड बिकम काउंटर प्रोडक्टिव इन द लॉन्ग टर्म. ये देखिए, और यही वजह है स्टूडेंट्स, दैट जुडिशरीज परफॉर्मेंस ड्यूरिंग द पैंडेमिक पीरियड हैज लेफ्ट अ लॉट टू बी डिजायर्ड. इवन मीन्स कहा जा रहा है फंक्शनिंग ऑफ कोर्ट्स ठीक है, टेली कॉन्फ्रेंसिंग शुरू किया गया, बट नो नॉट एट ऑल, उससे कुछ ज्यादा फायदा नहीं हुआ. और ये देखिए, इन द केस ऑफ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स पेंडेंसी रोज शार्पली बाई 18.2% बिटवीन December 19 एंड December 2020. केवल कोविड के आने के बाद से पेंडेंसी राइज कर गया 18% से. क्या ये ह्यूज है? नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड ये बता रहा है. ये देखिए, अक्रॉस 25 हाई कोर्ट्स पेंडेंसी विटनेस इट शार्पेस्ट इंक्रीज ऑफ 20%. ये देखिए, एक साल में 20% राइज. दिस ऑफ कोर्स डज नॉट इंक्लूड ऑल मैटर्स दैट वर ऑल दोज मैटर्स दैट वर नेवर फाइल्ड. ये देखिए, ये देखिए स्टूडेंट्स, द वे फॉरवर्ड, गिवन दैट द पैंडेमिक कॉट ऑल इंस्टीट्यूशंस बाय सरप्राइज, देयर इज बाउंड टू बी टीदिंग ट्रबल. हाउएवर, नाउ दैट वी आर इन इट्स सेकेंड ईयर, आवर नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन शुड बी बेस्ड ऑन रैशनल अप्रोच, रैशनल यूज ऑफ टेक. फॉर इंस्टेंस, वी नीड टू स्टडी एंड अंडरस्टैंड वाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग इन क्रिमिनल केसेज हैज नेवर शॉर्टेंड ट्रायल्स नॉर रिड्यूस द नंबर ऑफ पीपल अवेटिंग ट्रायल. देखिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सब ध्यान दीजिएगा, क्रिमिनल केसेज में सही हो ही नहीं सकता. क्या आप एग्री कर रहे हैं? टेल मी. सिविल केसेज में हो सकता है, पेटी केसेज में हो सकता है, बड़े केसेज में इट्स प्रॉब्लम. पेंडेंसी का मतलब होता है डिले. डिले, आपने फाइल किया आज केस, 20 साल के बाद आया नंबर, उतना डिले नहीं होता है, लेकिन 2-3 साल लग जाते हैं, आपने देखा होगा. सिमिलरली वी नीड टू एड्रेस, अब हैव अ लुक, सिविलियन केसेस, पेटी केसेस, सिविल क्या कहते हैं, सिविल केसेस, पेटी केसेस कैन बी हैंडल्ड. क्रिमिनल केसेस में दिक्कत यह होती है दैट बीन ऑफलाइन हियरिंग गिव्स अ प्रॉपर जजमेंट प्रोसीजर. यस, सामने रहता है क्रिमिनल, जो अक्यूज्ड है, सॉरी अक्यूज्ड है, जो सामने रहता है, जो जिन्होंने अक्यूज किया है वो भी सामने रहते हैं. इट बिकम्स क्लियरली एविडेंट दैट वहां पे क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है. टेली कॉन्फ्रेंसिंग कैन नॉट रिप्लेस द क्रिमिनल केसेस. सिमिलरली वी नीड टू एड्रेस अन इवन डिजिटल एक्सेस. आप बताइए, डिजिटल एक्सेस अगर नहीं होगा तो क्या वो भी पेंडेंसी बढ़ जाएगी? रिमोट एरियाज, जिन जगहों पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में नहीं ज्यादा अच्छा है ऑनलाइन हियरिंग, खत्म हो गया सब कंसेप्ट. डिजिटल डिवाइड, जुडिशियल जस्टिस डिवाइड विल क्रिएट
गेट क्रिएटेड, जस्टिस डिवाइड, ये देखिए जस्ट बिकॉज ऑफ डिजिटल डिवाइड, क्या ये टेक का एक नेगेटिव पॉइंट है? टेल मी। तो क्रिमिनल केसेस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, देखिए मैं बता दूं आपको, एक पहला शॉर्टकमिंग वो बताया गया, सेकंड डिजिटल डिवाइड लीड्स टू जस्टिस डिवाइड, एंड इसके अलावा पीपल आर नॉट अवेयर ऑफ ऑनलाइन हियरिंग्स, मोर जस्टिस डिवाइड, लॉयर्स इन सेमी अर्बन एंड रूरल डिस्ट्रिक्ट्स फाइंड ऑनलाइन हियरिंग्स चैलेंजिंग मोस्टली ड्यू टू कनेक्टिविटी इश्यूज। ये देखिए आप हियरिंग कर रहे हैं, आप बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, चला गया वहां से कनेक्टिविटी। अब बताइए आप इमोशन डालकर बातचीत कर रहे थे, सामने वाला सुन नहीं पा रहा है, क्या चिंता की बात है? टेल मी। एंड एम्पैथी भी नहीं, एम्पैथी नहीं होता उस तरीके का, एम्पैथेटिक फीलिंग नहीं होती है। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एम्पैथी? द जज हैज टू पुट हिमसेल्फ और हरसेल्फ इन दैट पोजीशन टू गिव अ प्रॉपर जजमेंट, लुक इनटू प्रोज एंड कॉन्स ऑफ दैट जजमेंट, और ये हो नहीं पाएगा ऑनलाइन में। इधर से बैठे हुए सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, क्रिएटिविटी चली गई, वो बोले जा रहा है उधर से, ठीक है, बोला गया नहीं यार क्रिएटिविटी चली गई थी, दोबारा बात करो, दोबारा बोले जा रहा है, फिर क्रिएटिविटी चली गई, तीसरी बार चला गया, फिर उसने कहा यार इमोशन ही चला गया है, दो बार तीन बार एक ही चीज बोलकर। ये देखिए आई सपोज यू गॉट इट, थक जाओगे बोलते बोलते, क्रिएटिविटी चली जा रही है वहां। एंड अनफेमिलियरिटी विद द वे ऑफ वर्किंग, इवन आई, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, अर्बन एरियाज जब कोविड 19 आया सब कुछ ऑनलाइन शिफ्ट किया एवरीथिंग, सो डिड यू फाइंड एवरीथिंग चैलेंजिंग? आप अगर सर्विस लेने वाले पर्सन हैं तब दिक्कत नहीं, सर्विस प्रोवाइडर फेस चैलेंजेस, यस, एक ऑफलाइन का कंसेप्ट था, तुरंत ऑनलाइन पर शिफ्ट करना पड़ा सारी चीजों को, इट वॉज चैलेंजिंग इन फैक्ट फॉर द सर्विस प्रोवाइडर्स। ये देखिए तो टेल मी स्टूडेंट्स, क्या टेक लॉन्ग टर्म में रिप्लेस कर सकता है दिस जस्टिस डिलीवरी जो सिस्टम चल रहा है? नहीं, नहीं कर सकता। टेक कैन ओनली सप्लीमेंट, यही लिखा गया है कि कहां कहां टेक नहीं फायदा करेगा। ये देखिए तीन चीजें, वे फॉरवर्ड देखिए लिखा हुआ यहां पे, जस्ट एज डॉक्टर्स कैन नॉट बी रिप्लेस्ड बाय चैटबॉट्स, टेक्नोलॉजी नो मैटर हाउ एडवांस्ड कैन नॉट बी सब्स्टिट्यूट फॉर जजेस ऑफ होम देयर रिमेन्स अ बिग शॉर्ट फॉर। द इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 पैक्स वैकेंसीज इन द हाई कोर्ट्स एट 38%, ये देखिए, एंड लोअर कोर्ट्स एट 22% फॉर द सेम पीरियड। देखिए यहां लिखा हुआ है, टेक्नोलॉजी टूल्स कैन बी अ गेम चेंजर बट वी नीड टू यूज इट विद कॉशन। और देखिए लिखा हुआ है, टेक्नोलॉजी इज नॉट पर से वैल्यू न्यूट्रल, ये वैल्यू न्यूट्रल नहीं है, ये इट इज नॉट इम्यून टू बायसेस, बायस्ड रहता है ये भी बिल्कुल। तो अच्छे खासे प्रॉब्लम्स टेक के बारे में, 10 मार्क्स 150 वर्ड्स आएगा, टेक का जुडिशरी में एप्लीकेशन में चैलेंजेस क्या क्या हैं लिखी गया, कंसर्न्स, प्रोस तो पता ही आपको, डेटा इस डेटा स्टोरेज में एडवांटेजेस हैं, सेकंड पॉइंट ऑनलाइन हियरिंग्स में एडवांटेजेस हैं, ई फाइलिंग में एडवांटेजेस हैं, अवेयरनेस में एडवांटेजेस, लेकिन कंसर्न्स क्या क्या हैं आज आपने देखा। एस्टिमेट्स, पैक्स मीन्स एस्टिमेट्स, एस्टिमेट द वैकेंसीज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए, तीसरा आर्टिकल ऑटोमेटेड फेशियल रिकग्निशन टेक, मैंने पहले भी इस आर्टिकल को पढ़ाया हुआ है स्टूडेंट्स, दो तीन बार ये न्यूज आया हुआ है, एंड ये इंडियन एक्सप्रेस का लास्ट ईयर का, ये देखिए ऑटोमेटेड फेशियल रिकग्निशन टेक के ऊपर ये आया हुआ था एक इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन्ड पेज, ये देखिए, कि सिक्योरिटी में इस्तेमाल किया जाएगा ऑटोमेटेड फेशियल रिकग्निशन टेक। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने रिलीज किया था रिक्वेस्ट कि पुलिस ऑफिसर्स को ये टेक दे दिया जाए। अब इस टेक में क्या क्या चैलेंजेस हैं वही इस आर्टिकल में, कल का आर्टिकल है द हिंदू का, बहुत अच्छा डिस्कस किया जा रहा है। सो ऑटोमेटेड फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम वर्क्स बाय मेंटेनिंग अ लार्ज डेटाबेस विद फोटोज एंड वीडियोस ऑफ पीपल फेसेस, लोगों का चेहरा का, जैसे आपका आधार कार्ड का नंबर रखा जाता है वैसे चेहरे का, बायोमेट्रिक जैसे रखते हैं, फिंगरप्रिंट रखते हैं, वैसे चेहरे का रखा जाएगा एक डेटाबेस, एंड एक अनआइडेंटिफाइड पर्सन। अब उस चेहरे के डेटाबेस में क्या नोट करना, क्या रखा जाएगा, आईज कैसी हैं, आईज के बीच में कितना डिस्टेंस है, नोज कैसा है, नोज ब्रिज कैसा है, एंड डिस्टेंस, डिस्टेंस पर्टिकुलर मींस कंप्लीट टेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन, ठीक है, कितना विड्थ है, कितना लेंथ है फेस का, आईज कहाँ पे हैं, ईयर्स कहाँ पे हैं,
नोस कहाँ पे मीन्स कंप्लीट, और सबका लगभग 60-70% इट इज एक्यूरेट. यस, क्योंकि एवरीवन हैज अ डिस्टिंक्ट फेशियल, दिस डिस्टिंक्ट फेस फीचर्स. यस, लेकिन 70% डिस्टिंक्ट होता है, 30% एरर्स का चांस रहता है. एग्री करना टेल मी, वो भी इतनी जनसंख्या है. अब किसी का दोनों आईज के बीच में डिस्टेंस होगा 2 सेंटीमीटर, तो ऐसा नहीं है कि उसी का होगा, किसी और का भी होता है 2 सेंटीमीटर. किसी का नोज ब्रिज रेज्ड होगा, तो ऐसा नहीं नोज ब्रिज उसी का रेज्ड होगा, किसी और का भी हो सकता है. गेटिंग द पॉइंट, आईरिस स्कैन हुआ, ठीक. अब इसमें 30% एरर्स का चांसेस हो सकता है, बिल्कुल. सो अगर किसी जगह पे किसी अनआइडेंटिफाइड फेस को खोजना है, ये कौन है ये जो यहां आया था, फॉर एग्जांपल क्राइम सीन पे आया था, उसका फेस या उसका फीचर मान लीजिए पुटअप किया जाएगा डेटाबेस पे, और देखा जाएगा कहां मैच कर रहा है, नोज ब्रिज, आईज के बीच में डिस्टेंस, चीक बोन्स, ऐसे करके. बात समझ में आ रही है बच्चा लोग? तो वो सुपर इंपोज किया जाएगा, सुपर इंपोज की इससे मिलता है, इससे मिलता है, या इससे मिलता है, या इससे मिलता है. 100% एक्यूरेसी रहती, कोई दिक्कत नहीं. देयर इज अ एरर रिपोर्ट ऑफ 20%, मैसिव एरर. 0.1% का एरर नहीं है, 20% का एरर है. एंड टेल मी स्टूडेंट्स, उसके बाद ट्विंस में स्पेशली ये देखिए, ट्विंस अगर हैं, ठीक है, आइडेंटिकल ट्विंस हैं, मोनोजाइगोटिक ट्विंस हैं, एग्जैक्टली फेस फीचर्स मिल रहे हैं, तो मालूम चला कि कोई और कहीं पे दिस एलिज्ड है, क्राइम के लिए एक्यूज्ड है, और किसी और को पकड़ कर ले आए. वेस्टर्न कंट्रीज में भी इसके ऊपर सवाल उठाए गए हैं. यस, एंड दिस इज व्हाट इज बीइंग डिस्कस्ड. देखिए, दिस इज द यूज ऑफ रोबोट्स एंड रोबोटिक्स एंड एआई एंड मशीन लर्निंग. सो इज दिस अ कंप्लीटली फुल प्रूफ टेक्नोलॉजी? नो, नॉट एट ऑल. दिस कैन बी एरर प्रोन, दिस कैन गिव रिपोर्ट्स ऑफ फॉल्स पॉजिटिव्स. ये देखिए फॉल्स पॉजिटिव्स का रिपोर्ट, और यही वजह ये समस्या जनरेट कर सकता है. वेस्टर्न कंट्रीज में ऑलरेडी इसको लेकर कंसर्न्स हैं. नो डाउट इट्स नेवरदलेस इट्स अ वेरी गुड टेक, बट जब तक 100% एक्यूरेसी ना आ जाए, इस्तेमाल करना मुश्किल हो सकता है. किसके लिए? सिटीजन्स के लिए. ये देखिए लिखा हुआ यहाँ पे, आज ये इंडियन एक्सप्रेस में लास्ट ईयर आया था ये कंप्लीट डिटेल्स, ये देखिए, और क्राइम रिकॉर्ड्स में कैसे इस्तेमाल किया जाएगा. लेकिन आज ये अभी आया है, आज द हिंदू में कल आया है आर्टिकल, बहुत अच्छा आर्टिकल, बहुत अच्छा आर्टिकल. एक एक चीज क्लैरिटी के साथ दिया हुआ यहाँ, दैट इन द प्रेजेंट कॉन्ट्रोवर्सी ओवर पेगासस द स्पाईवेयर वी आर डिस्कसिंग, बट इससे कहीं ज्यादा एक बड़ा टेक्नोलॉजी जिसका इस्तेमाल हो सकता है. टू एम्पावर द इंडियन पुलिस विद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंडिया अप्रूव्ड इंप्लीमेंटेशन ऑफ नेशनल ऑटोमेटेड फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम NAFRS टू फैसिलिटेट इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्राइम एंड डिटेक्शन ऑफ क्रिमिनल्स इन अ क्विक एंड टाइमली मैनर. बहुत अच्छा टेक है, क्विक कर देगा, टाइमली कर देगा, पुलिस को एक बहुत बड़ा टूल मिल जाएगा. ऑन इट्स इंप्लीमेंटेशन इट विल फंक्शन एज अ नेशनल लेवल सर्च प्लेटफॉर्म, जैसे फिंगरप्रिंट सर्च किया जाते हैं वैसे ही. That will use facial recognition technology to facilitate investigation of crime or for identifying a person of interest. Regardless of face mask, makeup, plastic surgery, beard या hair extension. Regardless, कोई किसी ने चेहरा बदला फिर भी ये चेक कर लेगा. भाई रोबोट है, AI का इस्तेमाल है, massive technology applications. Technology is absolutely intrusive. Computer algorithms map unique facial landmarks, biometric data such as shape of the cheekbones, contour of the lips, distance from forehead to chin, and convert these into numerical code termed as a face print. जैसे fingerprint वैसे ही face print. ये देखिए. Thus, for the purpose of verification or identification, this system compares the face print generated with a large existing database of face prints. Database किसके पास होगा? Law enforcement agencies के पास. कहां से होगा? Driver's license या ID card से. But the real problem is that facial
Recognition does not return a definitive result. It identifies or verifies 70% likelihood that the person shown on an image is the same person on the watch list. Accuracy is a big issue out here. And moreover, much research suggests facial recognition software is based on pre-trained models. Therefore, if certain types of faces are underrepresented in training data sets, then this biases will negatively impact its performance. जिसका कम डेटा होगा उसमें ध्यान दीजिएगा, अगर वुमेन का डेटा कम है, चिल्ड्रन का डेटा कम है, या एथनिक माइनॉरिटीज का डेटा कम है डेटाबेस में, और उसने क्राइम फॉर एग्जांपल वहां उसने क्राइम किया है, कभी रिटर्न नहीं करेगा, ये फॉल्स नेगेटिव रिपोर्ट दे सकता है। ये देखिए, और साथ में देखिए, दिस इट विल गिव फॉल्स पॉजिटिव रिपोर्ट्स, 70% मिल जाएगा किसी के साथ, बस यही पर्सन है। सो एक्यूरेसी एंड लेजिटिमेसी पे सवाल उठ रहे हैं। और साथ में देखिए, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन इन यूएस ने यूज किया इसे, बट हर जगह ये सीरियस वायलेंस काउंटर करने के लिए इस्तेमाल किया गया, बट एवरीवेयर इट इज बीइंग अपोज्ड बाय द पीपल। पुलिसिंग एंड लॉ एंड ऑर्डर आर स्टेट सब्जेक्ट्स इन इंडिया, एंड मेनी स्टेट्स हैव स्टार्टेड द यूज ऑफ न्यू टेक विदाउट एप्रिशिएटिंग द डेंजर्स इन्वॉल्व्ड। डू यू एग्री? टेक का इस्तेमाल किया जा रहा है लेकिन डेंजर्स क्या होंगे नहीं देखा जा रहा है। एंड क्या फेशियल रिकॉग्निशन कैन इट बी इंपैक्टिंग योर राइट टू प्राइवेसी व्हिच वाज आइडेंटिफाइड अंडर आर्टिकल 21 जस्टिस केस पुत्ता स्वामी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया केस। टेल मी, ये देखिए, ये तो एक और भी एक बड़ा चैलेंज। एक्यूरेसी पहला चैलेंज था, सेकंड चैलेंज राइट टू प्राइवेसी इंपैक्टेड, और ये आपका फंडामेंटल राइट है। ये देखिए, एंड ये साफ साफ दिया गया था दैट राइट टू प्राइवेसी इज इंटीग्रल पार्ट ऑफ राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी। तो स्टूडेंट्स मान लिए कि सब में एक रेस्ट्रिक्शंस हैं, राइट, सारे फंडामेंटल राइट्स एब्सोल्यूट नहीं। देखिए यहां लिखा हुआ है, देयर आर सम रेस्ट्रिक्शंस, दे आर क्वालिफाइड राइट्स, बट स्टिल क्या अगर ये एक्यूरेट रहता एवरीवन वुड हैव गिवन अ गो अहेड, बट नो, नॉट एट ऑल, प्रॉब्लम है इसमें। एंड ये देखिए, एंड इसके अलावा यहां लिखा हुआ है लास्टली आउट हियर, दिस इट माइट बी यूज्ड फॉर हार्म आल्सो। हार्मिंग, किसे हार्म करने की बात चल रही, देखिए यहाँ पे दैट इसका इस्तेमाल अगर किया गया तो इट माइट बी एडवर्स इम्पैक्ट ऑन सिविल लिबर्टीज। यस, यूके में ऑलरेडी केस गया हुआ है। ये देखिए, इट कैन बी ट्रांसग्रेशन ऑफ योर लिबरल डेमोक्रेसी अप्रोच, इट इज अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशनल कंसेप्ट। यस, यही लिखा हुआ है, अनरेगुलेटेड यूज ऑफ फेशियल रिकॉग्निशन टेक विल डिसइंसेंटिवाइज इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म। ये देखिए, जर्नलिज्म पे भी असर पड़ सकता है। यस, अक्रॉस द वर्ल्ड ये आइडेंटिफाई कर रहा है ये आर्टिकल, क्या क्या परेशानी है, और क्या ये टारगेटेड वे में इस्तेमाल भी हो सकता है किसी किसी कंट्रीज में, इन अदर कंट्रीज जहाँ पे दिस क्या कहते हैं अपोजिशन टारगेट किए जा रहे हैं, जहाँ ऑटोक्रेटिक पावर्स हैं। टेल मी, दिस कैन बी यूज टू किल द अपोजिशन, किल द पीपल अगेंस्ट द ऑटोक्रेटिक पावर्स इन द अदर कंट्रीज। और अल्टीमेटली लिखा हुआ है, इट्स अनचेक्ड पाथवे, टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन के पहले सेफ गार्ड्स देखने जरूरी हैं, इसके लिए नियम लाना जरूरी है। डू यू एग्री? क्योंकि इसमें केवल एक्यूरेसी की बात नहीं है, पीपल के सिविल लिबर्टी और पीपल के जीने पे बात आ जाएगी। ये देखिए, एंड सोवरेनिटी इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, ठीक है, जरूरी है, बट डू वी नीड टू बैलेंस द राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी ऑल्सो? यहीं पे एंड किया गया है। टेल मी स्टूडेंट्स, क्या सोवरेनिटी इंटीग्रिटी एंड सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट इज नेसेसरी? वेरी वेरी नेसेसरी, यस, एग्रीड, इसके ऊपर कुछ नहीं है इस देश में, लेकिन स्टूडेंट्स क्या साथ में एक बैलेंस लाना जरूरी है, सिविल लिबर्टी फंडामेंटल राइट्स एंड कंट्री के बीच में बैलेंस? यस, तो इट कैन बी यूज टारगेटेड, ये भी इस्तेमाल हो सकता है, यही लिखा हुआ है, इट विल डिपेंड अपॉन द विल ऑफ द एग्जीक्यूटिव अक्रॉस द वर्ल्ड। ये देखिए,
एंड अगर इसी स्पीड से, जिस स्पीड से बिल्स पास हो रहे हैं, अगर बिल्स पास हो गए, इसका बिल पास हो गया, तब तो बहुत चिंता की बात हो जाएगी भाई। हमारा पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल भी अगर नहीं डिस्कशंस में आया, क्योंकि इट इज गोइंग टू इम्पैक्ट एवरीवन इन द कंट्री। सो अल्टीमेटली दिस टॉपिक इज नॉट ओनली फॉर इंडिया, इट्स फॉर द वर्ल्ड। इट्स डिस्कसिंग, पीपल हैव कम अप, एनजीओज हैव कम अप, फाइल्ड केसेस दैट दिस टेक्नोलॉजी नीड्स इवैल्यूएशन। एक्यूरेट नहीं होता है तो कैसे टेक इस्तेमाल कर लिया जाएगा? अगर गलती हो गई फिर क्या होगा? सोचिए, अगर गलती हो गया, गलत इंसान आइडेंटिफाई हो गया, फिर क्या होगा? विल दिस ब्रिंग टू इम्पैक्ट? जो गलत इंसान आइडेंटिफाई हुआ है, जिसने किया है क्राइम, उसे और बूस्टअप मिल जाएगा कि अब करते रहो क्राइम, कुछ नहीं होने वाला है। एंड विल दिस गिव अ शॉर्टकट टू द लॉ एंड ऑर्डर अथॉरिटीज? पर शॉर्टकट, इन्वेस्टिगेशन भी शॉर्टकट में निकलेगा, फिर देखिएगा। ये इजी कर देगा इन लोग, इतना ईज कर देगा क्राइम सॉल्विंग केसेस में, दैट इन्वेस्टिगेशन होगा ही नहीं जिस हिसाब से होता है। प्रोज एंड कॉन्स निकाले जाते हैं, क्या ये पर्सन वहां प्रेजेंट था, नहीं था, सब निकाले जाते हैं, कुछ नहीं फाइंड आउट किया जाएगा, यही लिखा हुआ है एंड में। व्हेन टेक एक्सेसिवली इज यूज्ड इन आवर लाइफ, इट इंपैक्ट्स नेगेटिवली। किसी भी चीज की अति खराब होती है, आपको ही पता ही है। देखिए यहां लिखा हुआ है दैट एग्जामिन द कंसर्न्स एसोसिएटेड विद द यूसेज ऑफ ऑटोमेटेड फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी। कंसर्न्स क्या क्या है? डू यू एग्री दैट अ प्रॉपर क्लैरिफिकेशन एंड मना नहीं किया जा रहा? डोंट यू थिंक वी शुड वेट फॉर 5 years? ये टेक 100% एक्यूरेट हो जाए, कुछ ऐसा टेक लाओ अगर टेक इतना ही ज्यादा अच्छा है तो। एंड इवेल्युएशन इज अ मस्ट बिफोर गोइंग फॉर यूसेज ऑफ सच पॉलिसी इन द फील्ड। 15 marks to 50 words। बिल्कुल टेक के खिलाफ कोई नहीं है, टेक का इस्तेमाल अच्छा रहेगा, बट वो टेक जिसमें एक्यूरेसी नहीं है। एंड टेक शुड सप्लीमेंट, अभी हम लोगों ने पढ़ा, सप्लीमेंट नॉट रिप्लेस ह्यूमन एफर्ट। अगर ये पुलिस इन्वेस्टिगेशन रिप्लेस कर देगा, फायदा क्या होगा? सो वी नीड अ प्रॉपर क्लैरिफिकेशन, इवैल्यूएशन, पार्लियामेंट के अंदर इवैल्यूएशन, बाहर में पब्लिक के साथ, स्टेक होल्डर से डिस्कशन, यस, ग्लोबल लेवल पर डिस्कशन, इंडस्ट्री वालों के साथ डिस्कशन, क्या कोई नया टेक है जो इससे भी ज्यादा एक्यूरेट है? क्या 100% एक्यूरेसी आ सकती है इसमें? कब तक आएगी? 5 years, विल बी वेटिंग फॉर इट, नो नीड टू वरी। एंड यस, पुलिस अथॉरिटीज को प्रॉपर डायरेक्शंस दैट, इसके साथ में आपको इन्वेस्टिगेशन पैरेलल रखना है एट एनी कॉस्ट, दोनों होना चाहिए, दैट्स इट। ये सब डायरेक्शन देना जरूरी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ यू गेट अ न्यू, मैं बस आपको, आई एम नॉट कंपेयरिंग, मैं बस इतना बता रहा हूँ दैट आपको जैसे ही फॉर एग्जाम्पल कुछ नया मिलता है लाइफ में, फॉर एग्जाम्पल नई बाइक मिल गई, आप पूरा हैप्पी हो गए, पापा ने नई बाइक दे दी, यू आर वेरी हैप्पी। नेक्स्ट डे 24 hours यू आर ऑन द रोड, घूम रहे हैं, पापा साथ में बाइक देते समय बोलते हैं दैट 2 घंटे या 1 घंटे से बाहर ज़्यादा मत निकलना, एंड बाइक में पेट्रोल खुद डलवाना, एंड अगर 2 घंटे से ज्यादा बाहर रहे तो घर में आना बंद। डायरेक्शन देते हैं कि नहीं बताइए? देते हैं डायरेक्शन, डायरेक्शन चाहिए कि नहीं बताइए? यस्टरडे वी सॉ दैट हेस्ट में जो बिल पास किए जा रहे हैं, डायरेक्शंस नहीं आने पर दिक्कत हो रही है डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे। डायरेक्शंस आर नीडेड फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ द पॉलिसीज, यस दे आर नीडेड, क्लियर। अब अगर डायरेक्शन नहीं देंगे, आप नेक्स्ट डे गायब 24 घंटे बाइक लेकर, नेशनल हाईवेज खंगाल रहे हैं आप, फिर पेट्रोल के लिए पापा को आपने फोन किया कि अकाउंट में पैसे हैं कि नहीं, अभी पेट्रोल डालना है, डायरेक्शन नहीं देंगे तो तब तो आपका घर का सारा पैसा एक दिन में आप गायब कर दीजिएगा एनएच पर, अपना बाइक, नई बाइक लेकर घूमते हुए। वी नीड डायरेक्शंस ना, ऐसे नहीं कि गो अहेड देना चाहिए। टेक इज वेरी गुड थिंग, अगर टेक इतना ही रिप्लेस करता, इतना ही अच्छा होता, तो कंसर्न्स अराइज नहीं करते। बस यही बात है, ये सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा इस क्वेश्चन को। वी नीड अ प्रॉपर क्लैरिफिकेशन, ट्रांसपेरेंसी, ऑल स्टेक होल्डर्स मीटिंग, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, क्या ये नए शब्द आ सकते हैं? क्लैरिफिकेशन, इवेल्युएशन विद द हेल्प ऑफ पार्लियामेंट, विद द हेल्प ऑफ एनजीओस, विद द हेल्प ऑफ एक्सपर्ट्स, ये देखिए।
With the help of experts, with the help of stakeholders meeting, yes, it's needed. मैंने यहाँ बोल्ड में मार्क किया जो भी जरूरी है इस आर्टिकल में, देखिएगा बोल्ड में मैंने मार्क किया है, केवल उसमें से शॉर्ट शॉर्ट 10-10 वर्ड्स निकाल लीजिएगा, काफी होगा। बस यहाँ से क्या निकालना है, नेगेटिव्स ऑफ फेशियल रिकॉग्निशन टेक, ये आर्टिकल उसी पे फोकस कर रहा है, और वे फॉरवर्ड क्या है, दैट्स इट। गॉट इट स्टूडेंट्स? और देखिए पूरा ये शॉर्ट में दिया हुआ है, व्हाट इज ऑटोमेटेड फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम, यहाँ दिया हुआ है, पढ़ दीजिएगा अच्छे से। क्लियर? तो थ्री आर्टिकल्स वी सॉ, एमएसएमई जुडिशरी में हिंडर कैसे कर रहा है टेक का इस्तेमाल, बस पांच पॉइंट निकालना है, सब कुछ नहीं देखना, केवल पांच पॉइंट, जो भी टॉपिक है जुडिशरी में हिंडर कैसे कर रहा, प्रॉब्लम कैसे क्रिएट कर रहा है, सेकंड एमएसएमई सेक्टर में, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, एंड थर्ड ये देखिए एएफआरएस का नेगेटिव सी देखिए। सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, थैंक्स लॉट, ठीक है, थैंक्स लॉट फॉर लिसनिंग एंड कोऑर्डिनेटिंग आउट हियर, एंड फिर मिलते हैं कल हम लोग, आज शाम को एमसीक्यू सेशन भी है, कल मिलते हैं करंट अफेयर्स में, दैट्स इट, टेक केयर, जय हिंद। टेलीग्राम चैनल अनअकैडमी _ अनुराग सिंह, यहाँ पे आ जाइए फॉर द पर्पस ऑफ फ्री PDF एंड फॉर दिस और फर्दर अपडेट्स। चलिए नमस्कार, जय हिंद।